कुछ होगा। जिंदगी के लिए बेमौत मरते क्यों हैं? अहले ईमान हैं, शैतान से डरते क्यों हैं? हम भी महफूज कहाँ, अपने ठिकाने पर हैं। बादे बगदाद हम ही लोग निशाने पर हैं। अब अगर एक ना हो पाए तो मर जाएंगे, खुश्क पत्तों की तरह हम भी बिखर जाएंगे। खुद को पहचाने कि हम लोग वफा वाले हैं, मुस्तफा वाले हैं, मोमिन हैं, खुदा वाले हैं। अपनी गुजरी हुई तारीख पलट कर देखो, अपना गुजरा हुआ हर दौर उलट कर देखो। हम तो दरियाओं का रुख मोड़ दिया करते थे, हम पहाड़ों का जिक्र चाह किया करते थे। हमने मरहब को पछाड़ा था, हमें याद नहीं दरे खैबर को उखाड़ा था, हमें याद नहीं और रह के महलों में हरिकायते हक भूल गए, ऐशो इशरत में पैगंबर का सबक भूल गए। हमने आलम की अमी जुल्म की बदली छाई, ख्वाब से जागो फिलिस्तीन से आवाज आई और कुफ्र दम तोड़ दे। टूटी हुई शमशीर के साथ हम निकल आए अगर नारे तकबीर के साथ। तो